आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप वीडियो कॉल पर आवाज़ नहीं जा रही है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए। उसके बाद आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आने पर यहाँ पे ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में मैनेज ऐप्स आ रहा है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब यहाँ पे इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे आइए। नीचे स्क्रॉल करने पर आएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे व्हाट्सएप तो देख सकते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप आ रहा है कुछ इस तरीके से। तो इस पर क्लिक करिए, उसके बाद ऐसा पेज आएगा। या फिर यहाँ पे आने के लिए व्हाट्सएप के आइकन पे 2 से 3 सेकंड प्रेस करिए। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, तो ऐप इन्फो पे क्लिक करिए और इस तरीके से यहाँ पे आप आ सकते हैं। तो यहाँ पे अब आने के बाद आएगा नीचे ऐप परमिशंस, तो ऐप परमिशन पे क्लिक करिए। ऊपर आएगा अलाउड और नीचे आएगा नॉट अलाउड। तो यहाँ पे नॉट अलाउड में आएगा कैमरा, तो आप कैमरा पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, तो इस पर क्लिक करिए और इसे सेलेक्ट करिए। उसके बाद बैक आइए। यहाँ पे अब नॉट अलाउड में आएगा नीचे माइक्रोफोन, तो यहाँ पे माइक्रोफोन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, तो इस पर क्लिक करिए और इसे सेलेक्ट करिए। उसके बाद बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहाँ पे आएगा आपके फ़ोन में सेटिंग में, यहाँ पे ये सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क, इस पे क्लिक करिए। जिस सिम का आप नेट चलाते हैं उसे सिम कार्ड पे क्लिक करिए। हम क्लिक करेंगे सिम 1 पे। उसके बाद एक्सेस पॉइंट नेम्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे रीसेट आएगा, इस पे क्लिक करिए। ये करने से कुछ आपका डिलीट या फिर रीसेट नहीं होता है। तो ये करने के बाद ऊपर ये जो इंटरनेट की एपीएन सेटिंग्स आएगी, इस पर क्लिक करिए, इसे सेलेक्ट करिए। उसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। ऊपर सर्च करिए व्हाट्सएप और चेक करिए अगर व्हाट्सएप का कोई अपडेट आया है तो यहाँ से व्हाट्सएप को अपडेट करिए। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में कोई अपडेट नहीं आया है, तो यहाँ से हम बाहर आएंगे। अब ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद आप अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीबूट रीस्टार्ट करिए और अब चेक करिए व्हाट्सएप वीडियो कॉल में आवाज़ जा रही है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।